रिकॉर्डिंग ऑन कर लेना बस। चल वी स्टार्ट सर। शिव सर एक बार सर को बोलो, अरोड़ा सर एक बार कैमरा ऑन कर लीजिए। शिव सर हाँ जी स्टार्ट करें। नहीं अभी उनका स्क्रीन नहीं आया ना अभी। नहीं नहीं एंजेला गत्री जो है उनको प्रेजेंटर बना दिया आपने? यस सर। ओके एक मिनट अभी आप वेट कर रहे हैं। जी मैडम। हाँ जी बोलिए। नमस्कार सर। उदय भान सर नमस्कार। हाँ मैडम आप स्क्रीन शेयर करिए और उरुषि मैम। यस मैम। सर से साउंड की बात हो गई कि साउंड कैसे करेंगे फिर? हाँ मैम। एंजेला मैम सर
जी सर। हेलो, हाँ जी, हेलो सर, स्टार्ट करें? हाँ, स्टार्ट करिए आप। ठीक है पंकज। नहीं, एक बार ऑन करा था ना। शिव नारायण सर, शुरू करें? हाँ जी पंकज सर, शुरू करिए। ओके सर, ओके। A delightful good afternoon, everyone. I, Pankaj Chaudhary, FDP Cell Coordinator, along with my counterpart, IQC Coordinator Satvir Singhji, feel honored to welcome esteemed and renowned resource person, Dr. S.C. Arora ji, Superannuated Professor from University of Delhi. Very dynamic and worthy principal, Dr. Vidish Gupta ji, head of the department and organizing secretary of this invited talk, Dr. Shiv Narayan ji, participants from various parts of the country, and dear students. I welcome you all in this invited talk as the whole nation is celebrating the 75th year of independence, that is Azadi Ka Amrit Mahotsav. In line with this, today virtual talks has been organized. Contribution of maths and mathematicians. We welcome you, sir, and all the dignitaries who are present here. Now I would like to invite Dr. Shiv Narayan ji, HOD and organizing secretary of this invited talk, for the further proceedings. Over to you, sir. Thank you, Pankaj. As all of you are aware that the India is celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav. Azadi Ka Amrit Mahotsav is an initiative of the Government of India to celebrate and commemorate 75 years of progressive India and the glorious history of its people, culture, and achievement. Today's lecture is based on this theme, and it is a tribute to our freedom fighters. The topic of today's lecture is contribution of mathematics and mathematician to country's freedom struggle. As the title suggests, it is going to be a wonderful session for all those who are present here. With these words, I now invite our worthy speaker of the day, Madam Urvashi Arora ji. Madam Urvashi Arora ji. Sir, can you hear me? Yeah, ma'am. Should I put on my camera? Sir, can you see the screen, Shiv Narayan ji? Yes, ma'am. Okay, I'll just put on my camera for a while. Ma'am, you have shared your screen. Okay, the camera is, the video is not visible. This is what you're saying? Yes, yes. Now it is visible. Now okay. Let me put this whole thing in the presentation mode. A very good afternoon to everyone. So on behalf of Professor Arora, I thank the organizing committee for this, for the organization of this wonderful webinar. So on behalf of Professor Arora, I'll be just presenting the presentation, the topic of which is the contribution of mathematics and mathematicians to country's freedom struggle. This is under the aegis of Azadi Ka Amrit Mahotsav. I'm very happy actually that such an event has been organized on context of the Azadi Ka Amrit Mahotsav. In fact, this whole year, and the last year also, a lot of events have been organized in this context. So so this particular topic which has been chosen is very right to the context of Azadi Ka Amrit Mahotsav, that what is the contribution of mathematics and mathematicians to freedom struggle, because
all the every person, even if he's a mathematician or not a mathematician, every person had contributed in the freedom struggle. And because we are all mathematics person here, and I suppose that that in this meeting today, there are people from a mathematics background, there are people from computer science background. So in that sense, what is the contribution that the mathematics people, the computer science people contributed in the freedom struggle, which is quite important for us, for all of us to know that what is the contribution that these people made in the freedom struggle. So I carry on with the presentation. So let us all, first of all, understand that why is this celebration being made? Why Azadi Ka Amrit Mahotsav is important for us? It's the 75th anniversary of India's independence, 75 years of progressive India, and 75 years of the glorious history of our people, culture, achievement. So that is why this Mahotsav is being celebrated, not only this year, last year also events were held under this aegis. So in the spirit of Jan Bhagidari, this is this Mahotsav is being celebrated. So in fact, this event was commemorated by our Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi, and in every department, events are being held just to celebrate this particular event, Azadi Ka Amrit Mahotsav. Now, the aim of this Mahotsav is to remember that every important moment of our freedom struggle, and to build it's a mark of respect that such an event is being celebrated, to respect everyone who has contributed in the freedom struggle of India, and to build the future with a new energy, with a view to strengthen the roots of democracy through Constitution of India. And what is the meaning of the word Azadi Ka Amrit Mahotsav? It means it's something, it's a collection of energy of independence. It's a celebration of inspirations of the warriors of freedom struggle, of new ideas, of new pledges. So that is why this Mahotsav is being celebrated, so that we can all be aware and we can all be awakened of the national spirit. So in that sense, this event which you people have organized today, this is a step towards that. And I'm very happy that such an event is being organized in every part of India today. So just to know about, just going a little towards the history, of course we'll be coming to the mathematics part of it, but a little history of the history behind this whole thing. At Vigyan Parsar, an autonomous institution under the Department of Science and Technology, it was decided to celebrate the contribution of Indian scientists, science communicators, mathematicians and scientists during India's independence movement. It was felt that these people think scientists and mathematicians are restricted to laboratories and their books, and they have no link to the outside world. This is a general impression that we people have, that scientists are just limited to their labs or the work they are doing, and they don't have any contribution, or they did not have any contribution to the freedom struggle. But this is a myth. I will say this is a myth. The scientists, the mathematicians all had their own bit of contribution in the freedom struggle. And this is what we are going to highlight today. So it was also felt that the people in general, a layman is not aware of the contribution that scientists and mathematicians have made in the freedom struggle. If I ask you how many people in this meeting know what role, if I can just make this webinar a little interactive, if you can just tell me, if I can get some responses from the audience side, how many people in this meeting are aware of anyone, any mathematician or any one who has contributed anything in the freedom struggle? Is there anyone who is aware of anything? Can you give me some names of some scientists or some mathematicians or anyone who you think? Okay. Is the audio on, Shivnarayan ji? Yeah, madam, audio is on. So can the participants speak? Are they allowed to speak? Pankaj ji, please allow some participants to speak. If anyone wants to, they can raise their hand, I think. Participants can unmute themselves.
The screen is being shared. Yes, ma'am, it is visible. So anyone, is anyone aware of any name of any mathematician or scientist who has contributed in the freedom struggle? So I don't think we are aware of, because we know mathematicians as mathematicians, we know scientists as scientists, we don't know mathematicians as freed, as the ones who have contributed in the freedom struggle. We are not aware generally, because I'm not getting any responses. So this is what I assume, that we are not aware of mathematicians who have taken part in the freedom struggle. We are not aware of scientists who have taken part in the freedom struggle. The general idea that we have is that scientists are just, some people who are working in the lab, or mathematicians are someone who, mathematician is someone who is teaching in the college or teaching in the university, or just confined to his own books, his own field. But then there were certain mathematicians who had their own role to play in India's freedom struggle. And this is what we are going to lament upon today in this presentation. In fact, people of our country, which I can see from this meeting itself, I have not got any responses, which tells me that people of our country are not aware of the scientific history and the traditions. And in general, the world is not aware what role mathematicians and scientists have played in the Indian freedom struggle. So this presentation is just an attempt to present the contributions that have been made by the mathematicians in freedom struggle. And one of the greatest scientific strategists was none other than our father of nation, Mahatma Gandhi himself. He was a remarkable practitioner of scientific strategies. Now, when you talk of non-violence and satyagraha, non-violence or satyagraha in itself can be interpreted as a silent biological warfare along the colonial rulers who were trying to use the ammunition of violence to suppress the colony subjects. What is that the Britishers were trying to do? They were trying to suppress our freedom struggle. They were trying to suppress the revolt. And this can be also thought of as a silent biological warfare. And everybody knows how cleverly Mahatma Gandhi ji used non-violence as a scientific tool and by a logical warfare, which ultimately ended with a huge success. In science, what is that you do? Kya karte ho aap science mein? Ye mera question bachchon se hi hai, kyunki aap zyadatar bachche hi hain. स्टूडेंट्स हैं, मतलब बच्चे तो नहीं, मैं बोलूंगी स्टूडेंट्स हैं. हम क्या करते हैं साइंस में? हमें एक प्रॉब्लम सॉल्व करनी होती है, और उसके लिए हम टूल्स यूज करते हैं, मेथड्स यूज करते हैं. एक मेथोडोलॉजी होती है हमारे पास, एक प्रॉब्लम होती है हमारे पास, और उसके अकॉर्डिंगली हमारे पास टूल्स होते हैं, मेथड्स होते हैं, मेथोडोलॉजी होती है उसको सॉल्व करने के लिए. अब प्रॉब्लम, जब आप अपनी हिस्ट्री में जाए, इंडिया की हिस्ट्री में, तो प्रॉब्लम ये थी कि हमारी कंट्री फ्री होना चाहती थी. आपने धीरे धीरे, लोगों ने ये रियलाइज किया कि ये जो हम ब्रिटिशर्स के अंडर है, इससे हमें फ्री होना है, हमें फ्रीडम चाहिए. सो वी ऑल वर फाइटिंग फॉर फ्रीडम स्ट्रगल, और उसके लिए आपको एक टूल चाहिए, यू नीड अ मेथोडोलॉजी. तो महात्मा गांधी जी ने एक मेथोडोलॉजी डेवलप की, एक उन्होंने टूल डेवलप किया, एक उसे साइंटिफिक टूल भी आप बोल सकते हो. एंड वॉज दैट साइंटिफिक टूल, वॉट वॉज दैट मेथोडोलॉजी? दैट मेथोडोलॉजी वॉज नॉन वॉयलेंस, द मेथोडोलॉजी ऑफ नॉन वॉयलेंस, द मेथोडोलॉजी ऑफ सत्याग्रह. उसको आप एक साइंटिफिक टूल समझ लीजिए, और उसकी मदद से वो एक स्ट्रेटजी से चलते थे कि वी हैव टू गो दी नॉन इन दी नॉन वायलेंस वे, हमें सत्याग्रह करनी है. और इसी स्ट्रेटजी को फॉलो करते करते वेयर डिड वी लीड टू? फाइनली वी गॉट फ्रीडम. और यही हम लोगों ने, यही सभी ने उनको फॉलो किया. दिस इज द साइंटिफिक टूल, दिस इज द साइंटिफिक मेथोडोलॉजी विच एवरी वन फॉलोड, एंड विच वॉज एक्चुअली ब्रॉट अप बाय महात्मा गांधी जी. और इसी को फॉलो करके वी गॉट द रिजल्ट. एंड वॉट वॉज दैट रिजल्ट? दैट वॉज फ्रीडम. तो यहाँ पे भी आपका साइंस का ही रूल है, यहाँ पे भी आपका साइंस का ही. सो इन अ वे महात्मा गांधी जी कैन बी थॉट ऑफ एज अ साइंटिफिक पर्सन हु यूज दिस टूल टू गेट रिड ऑफ the Britishers' rule, and to get, finally we were able to achieve the freedom. So Gandhi ji would sit on fast. Everybody knows, we know what Gandhi ji, what was the methodology he followed, and there was a fixed methodology that he was actually matlab ye jo satyagraha ki aur ye jo non violence ki methodology hai, ye inka yahi this is the practice which he used to follow. And finally yahi practice se Britishers were actually forced to leave our country, and we were granted freedom.
So Gandhiji would sit on fast. He would not consume food. This is the scientific resistance which we offered, and it offered it proved to be a very effective weapon against the ammunition. The Britishers had at their command. They were using ammunitions against us. They were using all violent means against us. And in fact, इसको और strong बनाने के लिए उन्होंने क्या use किया? He used khadi. He used salt satyagraha to motivate the scientific realization. तो अगर आप उस sense में देखें, तो गांधी जी ने भी एक तरीके से scientific tool और scientific methodology का ही use किया, एक method follow किया, जिससे we got freedom in the end, and jo successful hui jo methodology aap ye bol sakte ho. So India has a long legacy of extraordinary teachers. Of course, in this era also there are so many mathematicians, extraordinary mathematicians also, but jo past mein bhi hamara raha, it was a strong legacy of extraordinary teachers who had immense knowledge of mathematicians, astronomy, and mathematics and mathematicians had a tremendous impact on country's freedom struggle. If we go into the historic part, during 1939 to 45, the time of the Second World War, India was also involved as a part of the British Empire. An entirely new branch of mathematics, which is operations research, came into being, and revolutionary progress was made into the other emerging areas like computer science and statistics. So, aaj ke time mein सभी लोग पता नहीं जानते हैं या नहीं, क्योंकि हम मैथमेटिक्स के स्टूडेंट हैं, तो इसके थ्रू मैं उन्हें ये भी बताना चाहूंगी कि मैथमेटिक्स सिर्फ वही मैथमेटिक्स नहीं है जो आप लोग समझते हो कि मैथमेटिक्स में मैथ्स ही होगा. मैथमेटिक्स की कई ब्रांचेस हैं, जैसे मैथ्स एक तो मैथ्स ही ब्रांच है जिससे सब जानते हैं. दूसरा स्टैटिस्टिक्स, जो अपने आप में एक आगे चल के ब्रांच हो जाती है फील्ड ऑफ मैथमेटिक्स. कंप्यूटर साइंस के यहाँ पर स्टूडेंट्स हैं तो वो जानते हैं. कंप्यूटर साइंस भी एक तरीके से आप मैथमेटिक्स का ही पार्ट समझ सकते हो, बिकॉज द होल कंप्यूटर इज बेसिकली बेस्ड ऑन द मेथड्स ऑफ मैथमेटिक्स. और उसके बाद एक और ब्रांच है, दैट इज ऑपरेशंस रिसर्च. जो थर्ड ईयर मैथमेटिक्स के स्टूडेंट हैं वो लोग लीनियर प्रोग्रामिंग पढ़ते हैं. जो अगर यहाँ पे स्टूडेंट्स ने लीनियर प्रोग्रामिंग पढ़ी हुई है तो दे वुड नो कि लीनियर प्रोग्रामिंग एक ऑपरेशंस रिसर्च, जो एक ब्रॉड फील्ड जो है वो है ऑपरेशंस रिसर्च. लीनियर प्रोग्रामिंग उसका एक पार्ट है. तो ऑपरेशंस रिसर्च एक ब्रॉड फील्ड है और वो भी एक मैथमेटिक्स का ही पार्ट है. तो मैथमेटिक्स की भी कई आगे ब्रांचेस हैं. तो ये जो ब्रांच है ऑपरेशंस रिसर्च की, दिस केम इनटू एग्जिस्टेंस इन 1939 टू 45, जब आपका सेकंड वर्ल्ड वॉर का टाइम था. तो मैथमेटिशियंस आर वेरी लॉजिकल. तो ये एक हिस्टोरिक बात है जो बताई जा रही है. इसका मतलब है जो भी डेवलपमेंट्स मैथमेटिक्स में हुई है ये आज की नहीं है, ये फ्रीडम से पहले ही डेवलपमेंट शुरू हो गई थी. और आज जो हम देख रहे हैं वो एक मॉडर्न फॉर्म है मैथमेटिक्स का. तो मैथमेटिक्स वी नो आर मैथमेटिशियंस, दे आर ऑल लॉजिकल इन देयर अप्रोच. तो इसीलिए मैथमेटिशियंस हैव डेफिनेटली प्लेड देयर रोल इन कंट्रीज फ्रीडम स्ट्रगल इन वन फॉर्म और द अदर. एंड नई डेवलपमेंट्स की गई हैं. देयर आर सो मेनी ब्रांचेस व्हिच हैव कम इनटू मैथमेटिक्स एंड दैट इंटेंसिफाइड द मूवमेंट ऑफ फ्रीडम स्ट्रगल. एंड इन फैक्ट नेताजी सुभाष चंद्र बोस के बारे में भी बहुत सारी स्टोरीज हैं जो पॉपुलर हैं. अगर आप YouTube पर जाएं तो आपको कई ऐसे वीडियोस मिलेंगे जहां पर उनके बारे में कहा जाता है कि वो कैसे प्लान करते थे अपनी टास्क को, कैसे प्लान करते थे वो और उनकी जो टीम थी. तो सिंपल अरिथमेटिक यूज करके, और क्योंकि जो एक मैथमेटिशियन है उनका दिमाग, मैं तो ये मानती हूँ, और ये जो स्टूडेंट्स भी हमारे सामने हैं, मैं तो ये मानती हूँ कि वो फार फार सुपीरियर है एक बाकी, मतलब ये कहना थोड़ा सा ठीक नहीं होगा एक पब्लिक प्लेटफॉर्म पे, पर फिर भी मैं ये मानती हूँ कि लॉजिकली मैथमेटिशियंस और कंप्यूटर साइंस के लोग और ये सब जो मैथमेटिक्स से किसी भी फॉर्म में डायरेक्टली रिलेटेड है, उनका जो एक माइंडसेट होता है वो काफी डेवलप्ड होता है. क्योंकि हम रोज जो है मैथमेटिक्स ही तो कर रहे होते हैं ना. आप हर किसी ना किसी फॉर्म में जो आप कर रहे हो, मैथमेटिक्स जो कर रहे हो, तो वो हमारे लिए आसान हो जाती हैं चीजें, जो बाकियों के लिए शायद मुश्किल हो जाती है मैथमेटिशियंस के लिए बहुत आसान हो जाती है. तो बाकियों को शायद लगता है कि बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, पर मैथमेटिशियंस बिकॉज दे आर डीलिंग विद मैथमेटिक्स, दे आर स्टडिंग मैथमेटिक्स, सो फॉर देम प्रॉब्लम्स ऑफ द ट्रिवियल प्रॉब्लम्स ऑफ मैथमेटिक्स, द डेली लाइफ प्रॉब्लम्स ऑफ मैथमेटिक्स आर वेरी सिंपल फॉर देम. तो वो नेताजी सुभाष चंद्र की बोस के बारे में यहाँ वीडियो तो मैं नहीं दिखा पाऊंगी, बट अगर आप ये टाइप भी करें जो स्टोरीज जो पॉपुलर है उनके बारे में, तो वो उनमें बताया जाता है कि कैसे वो सिंपल अरिथमेटिक यूज करके वो कैसे कंफ्यूज करते थे ब्रिटिश आर्मी को. और कई बार वो इधर से उधर उधर से इधर, दे रैन अवे एंड दे बी फूल्ड ब्रिटिश आर्मी, और कई बार पकड़े भी जाते थे. तो इस सेंस में
क्योंकि बिकॉज दे यूज मैथमेटिक्स इन डेली लाइफ, तो इस सेंस पे एक तरीके का कॉन्ट्रीब्यूशन ही था जो उन्होंने दिया फ्रीडम स्ट्रगल की तरफ. सो दिस वे मैथमेटिक्स एंड फर्दर रिसर्चेस इन इट एंड इट्स अलाइड एरियाज दिस अनवील्ड इट्स पोटेंशियलिटी फॉर कैरिंग आउट स्ट्रगल फॉर अचीविंग इंडिपेंडेंस ऑफ इंडिया. इससे धीरे धीरे लोगों को पता चलना शुरू किया कि कैसे मैथमेटिक्स को आप डेली लाइफ में यूज करके कैसे अपने टास्क को प्लान कर सकते हो और कैसे अपने टास्क को इम्प्लीमेंट कर सकते हो. ये एक चीज थी जो पहले लोग अंडर एस्टिमेट कर रहे थे कि मैथमेटिशियंस क्या रोल प्ले करेंगे फ्रीडम स्ट्रगल में. नहीं, पर जो लोग मैथमेटिक्स जानते हैं डेफिनेटली दे हैव एन एज ओवर अदर पीपल हु डोंट स्टडी मैथमेटिक्स एंड डेफिनेटली दे हैव अ लॉजिकल माइंड. तो ये लॉजिकल माइंड ही काम किया जब फ्रीडम स्ट्रगल में भी, जब उनको टास्क प्लान करनी होती थी या किसी भी तरह का ऐसी प्लानिंग करनी होती थी जिसमें कोई टास्क करना होता था जिसमें कोई भी प्लानिंग इन्वॉल्व है, तो मैथमेटिशियंस को हमेशा आसानी रहती थी. सो इन दैट सेंस दे हैव प्लेड अ लॉन्ग एंड अ वेरी बिग एंड अ मेजर रोल इन अचीविंग द इंडिपेंडेंस ऑफ द कंट्री. सो इनफैक्ट द इंस्टेंट रूल ऑफ मैथमेटिक्स फॉर द नेशन at that time was peace time, was the peace time developments during the post time reconstruction after the second world war. So peace developments ke liye bhi mathematics ka kafi use kiya gaya ki kaise hum peace la sakte hain country mein, to kis tarah ki hum planning kare ya kis tarah ki government banaye ya kis tarah ka hamara constitution hona chahiye. To ye sari planning mein kahin na kahin mathematics hi involved hai. Jab bhi aap koi planning karte ho to इनफैक्ट जो ऑपरेशंस रिसर्च जिस फील्ड की मैं बात कर रही थी तो वहाँ पे हम यही करते हैं, वी डू प्लानिंग ऑफ टास्क. और ये प्लानिंग जो हम करते हैं ये सारी चीज़ों को साथ में रख के करते हैं कि हमारे रिसोर्सेज क्या हैं, कि हमारी रिस्ट्रिक्शंस क्या हैं और हमें अचीव क्या करना है इसके बेसिस पे, कि हमारे रिसोर्सेज क्या हैं, हमें अचीव क्या करना है, हमें कितने टाइम में अचीव करना है, यही हम ऑपरेशंस रिसर्च में करते हैं. और ये ऑपरेशंस रिसर्च और कुछ नहीं है, ये एक मैथमेटिक्स की ब्रांच ही है. तो जब ये सारी चीजें प्लान की जाती थी फ्रीडम स्ट्रगल के दौरान, तो ये एक तरीके से आप टेक्निक्स ही तो यूज कर रहे थे ऑपरेशंस रिसर्च की, अनोइंगली और नोइंगली. तो यहाँ पर मैथमेटिक्स का बहुत ही रोल रहा. इनफैक्ट कंट्रीब्यूशन दो मैथमेटिशियंस का बहुत ज्यादा है फ्रीडम स्ट्रगल में. बाल गंगाधर तिलक जी, हुज टाइम स्पैन वॉज 1856 टू 1920, और सूर्य सेन जी whose time span was 1894 to 1934. So, if I elaborate upon can I be heard, Shiv Narayan ji? Shiv Narayan ji, am I audible? Ji, ma'am. Ji, ma'am. Achha, theek hai. Thank you for the confirmation. So, if I talk about, if I just elaborate upon the life of Bal Gangadhar Tilak ji, his name was Keshav Gangadhar Tilak, popular name was this. He was born on 23rd July 1856 in a Marathi Hindu Chitpavan Brahmin family in Ratnagiri, district Bombay state, and which is in present day Maharashtra, India. He was a school teacher and a Sanskrit scholar. And Bal Gangadhar Tilak ji was an Indian nationalist. एक Indian nationalist थे, teacher थे, independence activist थे. और जो हम एक common term use करते हैं history में, बाल, लाल बाल पाल, ये कई बार हम use करते हैं. लाल मतलब लाला लाजपत राय जी के लिए use किया जाता है, पाल बिपिन चंद्र पाल के लिए जो बंगाल से थे, लाला लाजपत राय पंजाब से थे, और बाल गंगाधर तिलक, ये बाल जो यूज किया जाता है ये बाल गंगाधर तिलक जी के लिए यूज किया जाता है. तो एक्टिविस्ट तो पूरे इंडिया में ही थे जो फैले हुए थे, जैसे लाला लाजपत राय बहुत नोन एक्टिविस्ट थे जो सभी जानते हैं, पंजाब से थे, बिपिन चंद्रपाल बंगाल से थे. और बाल गंगाधर तिलक जी के बारे में बात हो रही है जो टीचर थे, नेशनलिस्ट थे, इंडिपेंडेंस एक्टिविस्ट थे. तो ही वॉज द फर्स्ट लीडर ऑफ इंडियन इंडिपेंडेंस मूवमेंट. The British authorities called him the father of Indian unrest, and उन्हें एक टाइटल भी दिया गया था, लोकमान्य. लोकमान्य का मतलब है कि accepted by the people as their leader. लोगों ने उन्हें accept कर लिया था leader के जैसे. In fact, महात्मा गांधी जी called him the maker of modern India. तो तिलक जी, बाल गंगाधर तिलक जी was one of the first and the strongest advocates of स्वराज. स्वराज जिसका मतलब है self rule. ये बहुत इसकी एडवोकेसी करते थे कि अपना रूल होना चाहिए, ब्रिटिशर्स का नहीं, अपने इंडियंस, हम खुद अपने आप को रूल करें, वो यही चाहते थे, यही आइडियोलॉजी थी उनकी. एंड ही वाज अ स्ट्रांग रेडिकल इन इंडियन कॉन्शियसनेस.
एंड अगर मराठी में ही इज नोन फॉर हिज कोट्स इन मराठी, तो जो कोट्स उन्होंने कहे हैं वो सारे मराठी में ही ज्यादातर कहे हैं. और वो उसमें से एक जो नारा जो उनका दिया हुआ है जो सभी जानते हैं क्योंकि बहुत पॉपुलर है, स्वराज इज माई बर्थ राइट एंड आई विल हैव इट. तो इस तरह के नारे दिए गए लोगों को मोटिवेट करने के लिए. तो ये भी एक तरह की स्ट्रैटेजी ही थी जो उन्होंने अपनाई. हम नारा या हम कोई भी चीज क्यों अपनाते हैं, हम क्यों मतलब आप कोई भी अगर आपको मूवमेंट छेड़नी हो तो आप नारा क्यों, नारे बनाए जाते हैं, नारा इसलिए बनाए जाते हैं ताकि लोग मोटिवेट हो उस मूवमेंट के लिए और लोग उसी चीज पर काम करें. तो हमारा हमारे सबका मोटिव यही था कि हमें फ्रीडम अचीव करनी है उस. तो अगर मैथमेटिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो हमारा मोटिव क्या, हमारा ऑब्जेक्टिव क्या था सभी का, कि हमें फ्रीडम अचीव करनी है. अब वो फ्रीडम अचीव करने के लिए आप कोई भी मेथोडोलॉजी यूज करोगे, मैं एज अ मैथमेटिशियन बात कर रही हूँ, तो आप कोई भी मेथोडोलॉजी, कोई भी टूल या जो आपको फ्रीडम की तरफ लेके जाए वो आप यूज करोगे. तो ये जो टूल जो फ्रीडम फाइटर्स ने यूज किया वो था कि लोगों को मोटिवेट करने के लिए वो एक नारे दिया करते थे ताकि लोग उस नारों से मोटिवेट हों. तो जो नारा ये जो बहुत पॉपुलर है, स्वराज इज माई बर्थ राइट एंड आई विल हैव इट, जो बाल गंगाधर तिलक जी ने दिया, तो ये इससे लोग मोटिवेट होते थे, जो आज तक लोग जानते हैं उनका उनका दिया गया ये कोट. गंगाधर तिलक जी के बारे में और इफ आई इलैबोरेट अपॉन मोर ऑफ हिज लाइफ, इन 1877 ही ग्रेजुएटेड फ्रॉम डेक्कन कॉलेज पुणे विद बैचलर ऑफ आर्ट्स इन मैथमेटिक्स ऑनर्स. तो ये तो फिर हमारे डिपार्टमेंट हमारे फील्ड के ही हो गए एक तरीके से, बिकॉज मैथ्स ऑनर्स इन्होंने किया और फ्रीडम फाइटर थे ये सभी जानते हैं, पर मुझे नहीं पता ये कितने लोग जानते हैं कि उन्होंने मैथमेटिक्स ऑनर्स किया. तो ये हमारी फ्रेटर्निटी के हो गए इन दैट सेंस. तो इन्होंने तो बहुत ही बड़ा रोल प्ले किया फ्रीडम फाइटिंग में. पर देन ही ऑफ कोर्स ही जॉइंड द मास्टर्स प्रोग्राम, बट ही ड्रॉप्ड आउट फ्रॉम हिज एमए प्रोग्राम इन द मिडल ऑफ द सेमेस्टर टू एनरोल फॉर अ एलएलबी प्रोग्राम, अर्निंग हिज एलएलबी डिग्री फ्रॉम द गवर्नमेंट लॉ कॉलेज इन 1879. उन दिनों एक्चुअली बहुत ही हमारे फ्रीडम फाइटर्स ऐसे रहे हैं जिन्होंने एलएलबी की डिग्री ली हुई थी लॉ की, क्योंकि जब तक आपको लॉज नहीं पता, आपको रूल्स नहीं पता, तब तक आप फ्रीडम फाइटिंग के लिए कैसे फाइट करोगे, जब आप ये नहीं जानते कि आपके राइट्स क्या हैं और आप किस चीज कोई कौन सी चीज आपको मिलनी ही चाहिए, कौन सी चीज आप डिजर्व करते हो जो आपको नहीं मिल रही हो. तो इन दैट सेंस लोगों ने एलएलबी, बहुत सारे फ्रीडम फाइटर्स ऐसे रहे हैं जिन्होंने एलएलबी डिग्री की और उसके बाद फ्रीडम फाइटिंग में उनका योगदान रहा. सो इन एज फार एज बाल गंगाधर तिलक जी इज कंसर्न्ड, ही वाज बेसिकली अ स्टूडेंट ऑफ मैथमेटिक्स, बट देन आफ्टर जॉइनिंग हिज एमए प्रोग्राम ही रियलाइज्ड दैट ही हैड टू गो इनटू लॉ. सो ही एनरोल्ड फॉर अ एलएलबी प्रोग्राम एंड टुक अ डिग्री इन 1879 एज आई सेड. सो एज आई ऑलरेडी सेड दैट बाल गंगाधर जी तिलक वाज नॉट ओनली अ फ्रीडम फाइटर बट ही वाज अ टीचर बाय प्रोफेशन. So he began teaching mathematics in a private school in Pune after graduating. And in 1880, he confounded the new English school for secondary education with a few of his college mates, including Gopal Ganesh Agarkar. Unhone ek school, he founded a school, ek school unhone banaya logon ke liye, secondary education provide karne ke liye. Aur kuch log unke saath the jinka naam lena bahut hi zaruri hai yahan pe, kyunki in logon ne bhi ek tarike se freedom fighting mein hi, kyunki logon ko educate karna basically means that logon ko aap educate kar rahe hain, logon ko bata rahe hain ki aapke rights kya hain, aapko kya cheez milni chahiye, aapko kya nahi mil rahi hai, aur aapko swaraj उन्होंने नारा दिया कि हमें सेल्फ रूल हमारे पास होना चाहिए. तो ये सब एजुकेशन के लिए उन्होंने स्कूल बनाया. और जिन लोगों का योगदान रहा वो थे गोपाल गणेश अगरकर, एक थे महादेव बलाल नाम जोशी, विशु शास्त्री चिपलुंकर. तो इनका गोल क्या था कि एजुकेशन इम्प्रूव की जाए इंडिया की. और ये स्कूल बहुत ही सक्सेसफुल रहा. और उसके बाद इन्होंने डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी 1884 में एस्टैब्लिश की एंड दे इंट्रोड्यूस अ नेशनल एजुकेशन सिस्टम दैट टॉट यंग इंडियन नेशनलिस्ट आइडियाज व्हाइल एम्फेसाइजिंग ऑन द इंडियन कल्चर. तो ये मेरा भी अपना पर्सनल यही मानना है कि बेसिकली अगर आप चाहते हैं कि लोग अपने राइट्स के लिए फाइट करें और लोगों को पता चले कि उन्हें क्या मिलना चाहिए, उन्हें क्या नहीं मिल रहा और कैसी चीजें क्या राइट हो, क्या राइट है, क्या रॉन्ग है, उन्हें ये विजडम देने के लिए सबसे पहले आपको ये करना होता है कि उन्हें एजुकेट कीजिए. तो ये इन्होंने रियलाइज किया बाल गंगाधर तिलक जी ने, और उन्होंने लोगों को एजुकेट किया. पर क्योंकि इतनी अपॉर्चुनिटीज नहीं थी,
इसीलिए उन्होंने कुछ लोगों के साथ मिलके सेकेंडरी एजुकेशन प्रोवाइड करने के लिए स्कूल एस्टैब्लिश किया और एक डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी भी एस्टैब्लिश की, जैसे मैंने कहा, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग एजुकेट हो सके और साथ ही साथ हमारा इंडियन कल्चर भी इंटैक्ट रहे, वो किसी और कल्चर से इतना इन्फ्लुएंस ना हो, हमारा अपने हम अपने रूट से जुड़े रहें. So this Ferguson College was established in 1885 by the Deccan Education Society after the post-secondary education. And Bal Gangadhar Tilak ji taught mathematics, जो मुझे नहीं लगता कि बहुत लोग जानते हैं कि वो mathematics पढ़ाते थे. तो हम freedom fighter के रूप में उन्हें जानते हैं, पर as a teacher of mathematics इस रूप में हम उनको नहीं जानते हैं. So this was one role which he was playing along with freedom fighting, that he was also educating the society in general, and also he was teaching mathematics to the youth. In 1890, Tilakji left Deccan Education Society and to pursue more openly his political endeavors. क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि टीचर जब आप हैं तो आपको एक प्रोटोकॉल मेंटेन करना होता है, आप एक आइडियल है अपने स्टूडेंट्स के लिए. तो क्योंकि वो खुल के आना चाहते थे फ्रीडम फाइटिंग में, अपने पॉलिटिकल एंडेवर्स को खुल के लोगों के सामने लाना चाहते थे, तो इसीलिए ही लेफ्ट द डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी. देन तिलक, आफ्टर दैट तिलक जी जॉइंड द इंडियन नेशनल कांग्रेस इन 1890. इनफैक्ट वो बहुत प्रोमिनेंट रेडिकल रहे हैं उस टाइम के. इट वॉज द स्वदेशी मूवमेंट ऑफ 1905 टू 1907 दैट रिजल्टेड इन द स्प्लिट within the Indian National Congress into moderates and extremists. So, yahan par Indian National Congress jo ek part rahi hai freedom struggle ka, wo split ho gayi us time pe. Kai logo ki ideology alag thi, kuch vichar kaiyon ki alag the, kuch kehte the hame aram se pursue karke agar hum Britishers se baat kare to hame freedom struggle mil jayegi. To jinki ye ideology thi wo the moderates, aur kai logo ki ideology thi ki nahi, hame to तभी फ्रीडम मिल सकती है जब हम वायलेंट मींस यूज करें, जब धमाके करें, जब एम्यूनिशंस का यूज करें. तो वो एक्सट्रीमिस्ट थे. तो इस कारण हालांकि सभी का ऑब्जेक्टिव एक ही था, सभी लोग फ्रीडम चाहते थे, मगर सबकी थिंकिंग अलग थी. ऑब्जेक्टिव वाज द सेम, अचीविंग द इंडिपेंडेंस, पर सबके व्यूज अलग थे, सबके तरीके अलग थे. तो उसी कारण जो आपकी इंडियन नेशनल कांग्रेस जो एक बॉडी थी जो फ्रीडम स्ट्रगल के दौरान फॉर्म हुई, तो दैट एक्चुअली स्प्लिट इनटू मॉडरेट्स एंड एक्सट्रीमिस्ट. भगत सिंह के बारे में हम जानते हैं सभी लोग, तो भगत सिंह उस एक्सट्रीमिस्ट की कैटेगरी में आते हैं. तो ये सो दिस वाज सम हिस्टोरिक पार्ट दैट आई एम टॉकिंग अबाउट. सो फॉलोइंग द पार्टीशन ऑफ बंगाल, व्हिच वाज द स्ट्रेटजी सेट आउट बाय लॉर्ड कर्जन थे उस वक्त. तो उन्होंने पार्टीशन कर दी बंगाल की, ताकि ये वीकन हो जाए मूवमेंट, नेशनलिस्ट मूवमेंट. तो आपको कोई भी अगर एक्चुअली मूवमेंट आपको वीकन करनी हो, तो आप पार्टीशन कर दीजिए देश का, लोगों का, तो अपने आप मूवमेंट वीकन हो जाती है. तो तिलक जी एनकरेज द स्वदेशी मूवमेंट एंड द बॉयकॉट मूवमेंट. सो स्वदेशी मूवमेंट फर्स्ट बिगैन एज एन इकोनॉमिक मूवमेंट, बट इन द ग्रेजुअल प्रोसेस इट बिकेम इम्पोर्टेंट पॉलिटिकल वेपन टू टर्न डाउन द ब्रिटिश इकोनॉमी. तो ये थोड़ा सा हिस्टोरिक पार्ट है जो हम सबको मालूम होना चाहिए. In 1906, Calcutta session, the INC, can I, Shivnarayan ji, can the, I think the audio, someone's audio is on. Okay, madam, let me do the necessary things. Okay, I'll carry on. So in 1906 Calcutta session, the INC adopted the technique of boycott. अब ये एक historic बात है कि 1906 Calcutta session में INC ने जो technique adopt की boycott. अब हमारा objective वही है कि आपको freedom struggle achieve करनी है, पर different techniques यहाँ पर अपनाई जा रही हैं. तो अब क्या technique अपनाई गई कि boycott करो सारा सामान जो Britishers produce करते हैं, उनके जो कपड़े बनाए हुए हैं सब कुछ boycott करो. और ये एक टेक्निक थी. सो दिस कैन बी थॉट ऑफ एज अ मेथोडोलॉजी, एक मेथोडोलॉजी अपनाई गई. तो ये भी एक तरीके का साइंटिफिक मेथोडोलॉजी है फॉर अचीविंग द ऑब्जेक्टिव, एंड एवरीवन हैड द सेम ऑब्जेक्टिव, अचीविंग द फ्रीडम, अचीविंग इंडियाज फ्रीडम. तो ये एक साइंस मेथोडोलॉजी ही अपनाई गई. इसको आप अगर साइंटिफिक एज अ साइंस पर्सन देखें तो ये एक मेथोडोलॉजी है. कोई भी आपको ऑब्जेक्टिव अचीव करना हो तो आप कोई ना कोई टूल यूज करते हो, कोई मेथोडोलॉजी यूज करते हो. तो ये मेथोडोलॉजी यूज की गई. इफ आई एम अ मैथमेटिक्स पर्सन आई विल लुक एट इट लाइक दिस. हिस्ट्री सभी लोग जानते हैं
बॉयकॉट किया गया बट एक प्रॉपर मेथोडोलॉजी के अंतर्गत ये किया गया ताकि वी कैन अचीव द फ्रीडम स्ट्रगल. सो इन फैक्ट टू अगेन टू इलेबोरेट अपॉन द हिस्ट्री ऑन 30th April 1908 तिलक इन हिज पेपर केसरी, क्योंकि वो एक पेपर तिलक जी थे वो एक पेपर निकाला करते थे केसरी, तो उन्होंने डिफेंड किया रेवोल्यूशनरीज को प्रफुल्ल चक्की एंड खुदीराम बोस और हु थ्रू बॉम्ब ऑन द कैरेज ऑफ मुजफ्फरपुर टू किल द चीफ प्रेसिडेंसी मैजिस्ट्रेट डगलस किंग्सफोर्ड ऑफ कैलकटा फेम एंड कॉल्ड द इमीडिएट स्वराज और सेल्फ रूल. हालांकि जो तिलक जी थे वो अगेंस्ट थे एक्सट्रीमिस्ट वेज के, वो नहीं अप्रूव करते थे कि एक्सट्रीमिस्ट वेज होने चाहिए कि आप वायलेंस यूज करो और इसको वो अप्रूव नहीं करते थे, पर फिर भी उन्होंने अपने जो पेपर वो निकाला करते थे जो डेली उनका जो अखबार था केसरी उसमें इन्होंने रेवोल्यूशनरीज जो प्रफुल्ल चक्की थे और खुदीराम बोस थे इन्होंने इनको डिफेंड किया जिन्होंने बॉम्ब फेंका था एक कैरेज पे मुजफ्फरपुर में. तो इस तरह से सभी ने अपना अपना रोल प्ले किया ड्यूरिंग द फ्रीडम स्ट्रगल. सो तिलक जी ऑल्दो ही वॉज अ पर्सन ऑफ मैथमेटिक्स ही वॉज प्लेइंग हिज ओन स्ट्रेटेजिक रोल ही वॉज ओन प्लेइंग हिज ओन स्ट्रेटेजिक रोल विद हिज ओन स्ट्रेटेजी और अपने लोगों को फेवर किया ताकि हम किस चीज की तरफ बढ़े टू अचीव दैट टू अचीव स्वराज या सेल्फ रूल, क्योंकि सबका ऑब्जेक्टिव स्वराज या सेल्फ रूल ही था. इनफैक्ट द गवर्नमेंट स्विफ्टली चार्ज हिम विद सेडिशन क्योंकि ये उन लोगों का फेवर कर रहे थे जिन्होंने वॉयलेंस अपनाया, तो वॉयलेंस अपनाने वालों का अगर कोई फेवर करेगा तो उसे गवर्नमेंट तो नहीं अप्रूव करेगी, इसीलिए गवर्नमेंट ने इनको चार्ज भी किया इस बात के लिए और ट्रायल भी हुआ इन पर और एक स्पेशल जूरी ने इन्हें कन्विक्ट भी किया 7:2 मेजोरिटी में, मतलब ज्यादातर लोग इनके फेवर में थे. तो तिलक वॉज सेंट टू मैंडले फ्रॉम 1908 टू 1914 एंड प्रिजन ड्यूरिंग दिस टाइम. प्रिजन में उन्हें भेज दिया गया, जेल भेज दिया गया, वहां उन्होंने एक बुक लिखी गीता रहस्य और तिलक जी ने बहुत ही फाउंड दी ऑल इंडिया होम लीग, इन्होंने इसकी भी स्थापना की इन 1916 टू 1918 विद एमिनेंट पीपल लाइक जीएस खारपड़े एंड एनी बेसेंट एंड बाय 1917 इट्स मेंबरशिप हैड ग्रोन टू अप्रोक्सीमेटली 32,000. इसका मतलब है क्योंकि इसकी मेंबरशिप बढ़ रही थी इसका मतलब है लोग इनकी आइडियोलॉजी को सपोर्ट कर रहे थे, तिलक जी के वेज को सपोर्ट कर रहे थे. तो इन्होंने खुद तो स्ट्रैटेजी अपनाई ही साथ में और लोगों ने भी इनका साथ दिया, इन्होंने लोगों को भी मोटिवेट किया. इसका मतलब है इनका एक बहुत बड़ा योगदान रहा है जो इन्होंने स्ट्रेटजी अपनाई और जिस स्ट्रेटजी से हमें फ्रीडम मिली. तो एज अ मैथमेटिशियन ही हैड अ बिग रोल टू प्ले इन द फ्रीडम स्ट्रगल. सो सभी लोग इनको एक हल्का सा एक हमें आइडिया रहता है कि इन्होंने फ्रीडम स्ट्रगल में ठीक है योगदान दिया, अपने अपना योगदान दिया सभी लोग जानते हैं, पर एज अ मैथमेटिशियन और किस तरह से स्ट्रेटेजिकली मूव करके और कैसे इन्होंने योगदान दिया ये हमने आज जाना. इनफैक्ट तिलक जी रोड श्रीमद भागवत गीता रहस्य प्रिजन में जब वो थे तो उन्होंने ये लिखी और इट वाज द एनालिसिस ऑफ कर्म योगा इन भगवत गीता. तो भगवत गीता को इन्होंने एक अपने तरीके से, क्योंकि भगवत गीता को तो हर आदमी अपने ही तरीके से इंटरप्रेट करता है, मैं पढ़ूंगी तो मैं अपने तरीके से इंटरप्रेट करूंगी, कोई और पढ़ता है तो हर बहुत ही इंटरप्रिटेशंस इसकी आई हैं. तो वहां प्रिजन में रहकर तिलक जी ने अपना ही एक इंटरप्रिटेशन दिया भगवत गीता का, कर्म योगा का. एंड 1903 में तिलक जी ऑल्सो रोट अ बुक द आर्टिक होम इन द वेदास and in the Orion he tried to calculate the time of the Vedas by using the position of different nakshatras. ab dekhiye yahan pe inhone as a mathematician apna jo ek actually mathematician hi kar sakta hai ki Vedas kab likhe gaye the aur nakshatron ki position ke hisab se inhone time calculate karne ki koshish ki which is something which a mathematician only can do. to apna time jo unhone prison ka hai is tarah se utilize kiya. तो बाल गंगाधर तिलक के बारे में कुछ और. बिफोर द एडवेंट ऑफ मोहनदास करमचंद गांधी इरा ब्रेथ्ड हिज लास्ट आफ्टर अ ब्रीफ इलनेस इन बॉम्बे इन द अर्ली आवर्स ऑफ 1 August 1920. तो 1920 में इनका निधन हो गया. तो डेस्टिनी ने इन्हें हमें बहुत इनका साथ लोगों के साथ इनका साथ कम ही रहा, यंग एज में चले गए, बट और रहते तो शायद ये और अपना योगदान देते फ्रीडम स्ट्रगल में. तो उनका जो फ्यूनरल हुआ था द फ्यूनरल एट चौपाटी बीच
which was not far away from where he lived. वहाँ से जहाँ इनका funeral हुआ था और जहाँ ये रहते थे बहुत दूर जगह नहीं थी. तो that was attended by over a million people. इसका मतलब है लोग इतने उनको इतना follow करते थे. वो जैसे आज की आज हम जो young हमारे students हैं वो fan following में बहुत believe करते हैं ना. वो देखते हैं कि किसके कितने fans हैं. तो हम कह सकते हैं कि उनकी fan following कितनी थी, over a million. तो जिसका मतलब है उनकी आइडियोलॉजी कितने लोग उनकी आइडियोलॉजी के फेवर में थे. सो एज अ मैथमेटिशियन इसका मतलब है जो वो स्ट्रैटेजीज यूज कर रहे थे, जो वो मेथडोलॉजी यूज कर रहे थे, जो वो टूल्स यूज कर रहे थे स्वराज पाने के लिए, तो वो एज अ मैथमेटिशियन क्योंकि वो औरों से इसलिए ऊपर थे क्योंकि मैथमेटिशियन सोच पाता है कि हमें क्या करना चाहिए ताकि हमें अपना फेवरेबल रिजल्ट मिल सके. तो एज अ मैथमेटिशियन जो उन्होंने आइडियोलॉजी अपनाई वो काफी हद तक उसने हमें फ्रीडम स्ट्रगल में अपना रोल प्ले किया. सो जो उनकी जो फ्यूनरल था उसमें महात्मा गांधी जी, जवाहरलाल नेहरू, ये सब सो ही वाज अमंग ऑल ये जो सारे लीडर्स हैं. तो ही वाज अ प्रोमिनेंट दीज वर सम ऑफ द प्रोमिनेंट लीडर्स इन खिलाफत मूवमेंट. नाउ कमिंग टू द सेकेंड मैथमेटिशियन कम फ्रीडम स्ट्रगलर फ्रीडम पर्सन हु was also played a major role in freedom struggle was Surya Sen ji, and his time span was 1894 to 1934, and he was a Bengali independence activist to be precise. And उन्होंने एक daring raid की थी on the British armory in Chittagong, अब वो बांग्लादेश में है, 1930 में. तो as a school teacher सभी लोग इनको Master Da के नाम से जानते थे और एल्डर ब्रदर के तरह सब मानते थे इन्हें. ही वॉज डीपली इन्फ्लुएंस्ड बाय नेशनल आइडियल्स इवन एज अ स्टूडेंट. तो जो स्टूडेंट्स होते हैं वो उनके वो जिन विचारों से इन्फ्लुएंस होते हैं वो उन्हीं को आगे लेके जाते हैं. तो वो एज अ स्टूडेंट ही वो नेशनलिस्ट आइडियल से इतने ज्यादा इन्फ्लुएंस थे कि उन्हीं विचारों को वो आगे ले जाना चाहते थे. इसीलिए हम आज भी हम इन सब बातों की बात इसलिए कर रहे हैं ताकि एक स्पिरिट ऑफ नेशनलिज्म जागे. बिकॉज इन दिस मीटिंग देर आर मोस्टली स्टूडेंट्स ऑफ मैथमेटिक्स, स्टूडेंट्स ऑफ कंप्यूटर साइंस. तो हिस्ट्री कितनी हम जानते हैं मैं नहीं जानती कि कहाँ तक हम लोगों ने हिस्ट्री पढ़ी है. मे बी आपने 10th तक हिस्ट्री पढ़ी होगी, उसके बाद 11th 12th में आपने साइंस ले ली होगी, या हो सकता है ज्यादा से ज्यादा आपने 12th तक थोड़ी हिस्ट्री पढ़ी हो. पर हम कितना जानते हैं नेशनलिज्म के, स्पिरिट ऑफ नेशनलिज्म के बारे में. तो वो ताकि हमें इन सब चीज़ों की जानकारी हो, so that even despite of being a student of mathematics hum nationalism bhi rahe hamare andar. isiliye purpose ye is event ka purpose bhi yahi hai, so that we are able to induce the spirit of nationalism although we are students of mathematics, although we are students of computer science, but that spirit of nationalism should retain, should be there. to ye spirit of nationalism inme tha jab ye student the. तो ये जो जो इन्होंने रेड की थी, ऑल्दो ये अनसक्सेसफुल रही, पर इसने इस रेड ने जो सूर्य सेन जी ने की थी, ये इसने डेमोन्स्ट्रेट कर दिया कि लोगों के बीच में कितना रोष है, लोग कितने एंगर से भरे हुए हैं ब्रिटिश के अगेंस्ट. और ये बहुत ही ब्रिलियंट स्ट्रेटेजिस्ट थे, बहुत ही कैरिस्मेटिक लीडर थे. कैरिस्मेटिक यानी कि लोग इन्हें फॉलो करते थे, इनके जो इनकी आइडियोलॉजी है उसको लोग फॉलो करते थे और लोगों को ये इन्फ्लुएंस कर सकते थे इन यूथ को. क्योंकि अगर आप यूथ को इन्फ्लुएंस कर सकते हो, यूथ को अगर आप अच्छी शिक्षा दे सकते हो, तो वही हमारे फ्लैग बियरर्स होते हैं. वही हमारी वही अब कुछ सालों के बाद तो हम भी रिटायर हो जाएंगे, पर और 10 सालों के बाद या 15 सालों के बाद या 20 सालों के बाद तो ये फ्लैग बियरर्स कौन होंगे, हमारे स्टूडेंट्स, आप लोग. तो इसीलिए ऐसे लोगों की जरूरत रहती है, जब आपको मूवमेंट छेड़नी हो तो ऐसे लोगों की जरूरत रहती है जो यूथ को इन्फ्लुएंस कर सके. और सूर्य सेन जी का यही रोल रहा कि दे कुड इन्फ्लुएंस द यूथ एंड लेडीज, पर्टिकुलरली लेडीज, क्योंकि लेडीज इतनी नहीं थी उस टाइम पे इंडिपेंडेंस मूवमेंट में. लेडीज का ऐसा नहीं था कि वो करना नहीं चाहती थी, बट समहाउ सोसाइटी का सेटअप ऐसा था कि लेडीज निकल के बाहर नहीं आ पाती थी. तो उनको भी उन्होंने इन्फ्लुएंस किया ताकि वो बाहर निकल के आए, इंडियन इंडिपेंडेंस मूवमेंट में आए. कि उन्हीं की योगदान है कि हम आज बीइंग अ लेडी मैं आपको पढ़ा पा रही हूँ, मेरे जैसी और लेडीज एजुकेशन डिपार्टमेंट में है. तो ये इन्हीं छोटे छोटे एफर्ट से, लेडीज, यूथ को इन्फ्लुएंस करना, लेडीज को इन्फ्लुएंस करना, हम लोग इस पोजीशन पर हैं. क्योंकि ये हमारे जो फ्रीडम फाइटर्स हैं उन्होंने ये सब मूवमेंट छेड़ी थी. सो सूर्य सेन जी को अरेस्ट कर लिया गया बिकॉज ऑफ सम बिट्रेल, किसी धोखे की वजह से जो
कई बार बीच में धोखे भी हो जाते हैं जब आप कोई स्ट्रैटेजी करते हो, कोई मूवमेंट छेड़ते हो तो धोखे भी मिलते हैं. सो ही वॉज अरेस्टेड एंड ही वॉज सब्जेक्टेड टू टॉर्चर एंड देन ही वॉज फाइनली एग्जीक्यूटेड. बट क्योंकि ब्रिटिशर्स इनको रोक नहीं पा रहे थे तो इनके मूवमेंट को रोक नहीं पा रहे थे तो टू कर्ब दैट मूवमेंट ही वॉज एग्जीक्यूटेड. सो गोइंग लिटिल बिट इन टू द हिस्टोरिक पार्ट, सूर्य सेन जी वॉज बॉर्न ऑन 22 मार्च 1894 इन नोआपारा चित्तगोंग टू शशि बाला एंड रमानी रंजन सेन, जो इनके पेरेंट्स थे, स्कूल टीचर थे इनके पेरेंट्स. ही लॉस्ट हिज पेरेंट्स एट अ अर्ली एज एंड ही वॉज ब्रॉट अप बाय हिज अंकल गौरी मोनी एंड वाइल हिज स्टडीज स्टार्टेड एट दोया मोनी प्राइमरी स्कूल, लेटर गॉट एडमिटेड इन नोआपारा वेर ही स्टडीड टिल क्लास 8. He later joined National School where he matriculated in 1912. He first attended Chittagong College and then Bahrampur College for his graduation degree. तो ये तो इनकी जो सारी है education qualifications की बात है कि कैसे कैसे इन्होंने primary schooling की, फिर matriculate हुए और फिर कैसे graduation की. और 1916 में जब ये Chittagong College में पढ़ रहे थे तब ये एक इन्फ्लुएंस हुए अपने टीचर्स से, क्योंकि टीचर्स का बहुत बड़ा रोल रहता है हमें इन्फ्लुएंस करने में. कई बार जो टीचर की एक कही हुई बात ही हमें, हम ऐसे पकड़ लेते हैं कि हम उसे सच मान लेते हैं. टीचर ने कह दिया है कि आप कर सकते हो तो हाँ आप कर सकते हो, और हम अपना ये इस बात पर ही विश्वास करके हम मूव करते हैं और वो विश्वास ही होता है जो आपको आगे लेके जाता है. तो ही वॉज इन्फ्लुएंस बाय हिज वन ऑफ हिज टीचर्स टू ज्वाइन रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज. तो ये अपने टीचर्स से इन्फ्लुएंस हो गए. उस टाइम फ्रीडम मूवमेंट का ही माहौल था तो टीचर्स ने भी अपना रोल अपनाया है, चाहे वो किसी भी फील्ड के रहे हों. तो टीचर्स से इन्फ्लुएंस होके इन्होंने कंट्री की फ्रीडम मूवमेंट को ज्वाइन किया और आगे ही बिकेम वन ऑफ द फ्लैग बियरर एंड ही अनफोल्ड द फ्लैग ऑफ अनुशीलन समिति रेवोल्यूशनरी ग्रुप. कई रेवोल्यूशनरी ग्रुप्स फॉर्म हुए, एक रेवोल्यूशनरी ग्रुप ये भी था जिनको सूर्य सेन जी लीड कर रहे थे. एंड ये बहुत ज्यादा इंस्पायर हुए जब ये बहरामपुर कॉलेज में थे एंड ही केम इन कॉन्टैक्ट विद जुगंतर ग्रुप. कोई कैसे मैंने कहा ना, बहुत सारे ग्रुप्स, बहुत सारे रेवोल्यूशनरी ग्रुप्स उस टाइम पे फॉर्म हुए जब सबका मोटिव यही रहा कि फ्रीडम स्ट्रगल अचीव करनी है. तो चाहे जैसे भी, सबके सबके तरीके अलग रहे होंगे, सबके टूल्स अलग रहे होंगे, सबकी मेथोडोलॉजी अलग रही होगी, बट ऑब्जेक्टिव सबका एक ही था. सो इन 1918 after obtaining his BA degree लेने के बाद सूर्य सेन जी रिटर्न टू चित्तगोंग एंड ज्वाइन द नेशनल स्कूल नंदन कानन एज अ मैथमेटिक्स टीचर. तो ये बहुत कम लोग मेरे हिसाब से जानते हैं कि सूर्य सेन जी ने मैथमेटिक्स पढ़ाना शुरू किया. तो ये हम उन्हें अगर लोग जानते भी होंगे तो उन्हें फ्रीडम फाइटर के रूप में जानते होंगे, एक्टिविस्ट के रूप, बंगाली एक्टिविस्ट के रूप में जानते होंगे. वेस्ट बंगाल से बहुत एक्टिविस्ट निकले हैं, तो एक एक्टिविस्ट ये भी है, बट ये मैथमेटिक्स टीचर थे, जो कि एक बहुत बड़ी बात है हम लोगों के लिए ये जानना कि मैथमेटिशियंस का भी अपना रोल रहा है. वो एक फील्ड में ही अपने आप को कन्फाइंड नहीं रहे हैं, ये नहीं हम किताबों में और उसी में घुसे रहे हैं, बट उन्होंने अपनी मैथमेटिक्स स्ट्रेटजी को फ्रीडम स्ट्रगल में कैसे यूज करें इसमें भी उन्होंने अपना योगदान दिया है, इसमें भी उन्होंने अपना रोल प्ले किया है. तो ड्यूरिंग दिस पीरियड ही स्टार्टेड एस्टैब्लिशिंग द प्रेजेंस ऑफ जुगंतर ग्रुप इन चित्तगोंग एंड ही क्विकली मेड अ name for himself in the society with his lofty ideals, amazing oratory skills. बोलने में बहुत अच्छे थे. तो टीचर्स की तो होती ही है कि वो बोलने में अच्छे होते हैं, तो वो एक रोल प्ले करता है जो आप स्टूडेंट्स को इन्फ्लुएंस करने कर देते हैं अपने बोलने से ही. तो श्रुति ज्ञान भी तो एक ज्ञान होता है ना जिससे स्टूडेंट्स इन्फ्लुएंस होते हैं, तो वो टीचर्स में होता ही है जो इनमें था. तो उस एबिलिटी को यूज करके, ऑर्गेनाइजेशन एबिलिटी को यूज करके और अपनी बेसिकली मैथमेटिक्स स्किल को यूज करके वो कॉमन लोगों से कनेक्ट कर पाते थे, और जिसके कारण उन्होंने फ्रीडम मूवमेंट में अपना बहुत बड़ा योगदान दिया है. इनफैक्ट वो पॉपुलरली उनको, जैसे मैंने पहले भी कहा, उन्हें मास्टर दा बोला जाता था. तो मास्टर, क्योंकि मास्टर जी थे, टीचर थे, तो मास्टर दा लोग उन्हें एड्रेस करते थे. और जो उनके आइडियल्स थे महात्मा गांधी, वो सभी के आइडियल रहे हैं. तो फिर क्योंकि वो इन्फ्लुएंस थे महात्मा गांधी जी से, तो इंडियन नेशनल कांग्रेस जो एक ग्रुप मैंने कहा कि फ्रीडम स्ट्रगल में था, तो उसे उन्होंने ज्वाइन कर लिया. बट लाइक मेनी अदर्स ही वाज
disappointed by Gandhi's decision to call off the non-cooperation movement after the notorious Chauri Chaura incident. So Chauri Chaura incident, एक incident है history में जो कि एक काला धब्बा सा माना जाता है जिसमें काफी लोगों मतलब ऐसे चीजें हुई जो नहीं होनी चाहिए थी. तो उस तो गांधी जी चौरी चौरा इंसिडेंट के अगेंस्ट थे क्योंकि वो नॉन वायलेंस में बिलीव करते थे. तो चौरी चौरा में वायलेंस हुई थी जिसके वो अगेंस्ट थे और उस मूवमेंट क्योंकि वो चौरी चौरा इंसिडेंट के लिए अपना गुस्सा अपना रोष उनको था तो वो इन्होंने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट जो चल रही थी उसको कॉल ऑफ कर दिया, उसको बंद कर दिया. और इससे बहुत लोग नाखुश भी हुए. तो सूर्य सेन जी भी नाखुश थे इस डिसीजन से कि दैट नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट शुड नॉट हैव बीन स्टॉप्ड. So this was one of the view. So with the failure of the non-cooperation movement, क्योंकि वो फेल हो गई, तो सूर्य सेन जी केम टू द रियलाइजेशन दैट ओनली वायलेंट रेवोल्यूशनरी टैक्टिक्स कुड हेल्प. क्योंकि मैंने बताया कि कई लोगों के फ्रीडम स्ट्रगल में लोगों के व्यूज अलग रहे हैं. ऑब्जेक्टिव सभी का सेम रहा है कि फ्रीडम स्ट्रगल अचीव करनी है और क्या तरीके होने चाहिए, ये लोगों का सोचना अलग था. अब महात्मा गांधी जी को तो सब जानते हैं कि वो एक नॉन वायलेंस का ही उनका उसी को फेवर किया और उसी को वर्ल्ड वाइड भी फेवर किया गया. बट कई लोग जो ये मानते थे कि नहीं वायलेंस से ही हमें फ्रीडम मिलेगी, तो उस वो थिंकिंग सूर्य सेन जी ने उस थिंकिंग की तरफ जाने लगे क्योंकि उन्हें लगा कि कुछ हो तो रहा नहीं है यहाँ पे और कोई फ्रीडम तो हमें मिल नहीं रही है. दीज वेज आर नॉट वर्किंग फॉर अस. सो ही केम टू दिस रियलाइजेशन दैट वायलेंट मींस शुड बी यूज्ड एंड देन ही डिसाइडेड दैट फॉर मैक्सिमम इम्पैक्ट, बहुत ज्यादा इम्पैक्ट करने के लिए हमें रेवोल्यूशनरी स्ट्राइक्स करनी चाहिए एंड ब्रिटिश इंस्टॉलेशन वुड बी अ गुड वे टू अपसेट द ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन. कई बार ब्रिटिश की एडमिनिस्ट्रेशन पर, ब्रिटिश की बिल्डिंग्स पर, उनकी जो बनाई गई बिल्डिंग्स हैं उन पे धमाके भी किए जाते थे. तो ये कई जो वायलेंट मीन्स अपनाते थे जो कुछ रेवोल्यूशनरीज, तो वो इस तरह के मीन्स अपनाते थे जो महात्मा गांधी जी नहीं जिनको फेवर करते थे, पर कुछ रेवोल्यूशनरीज इनको फेवर करते थे. तो एक सो दस बिगैन द प्लानिंग ऑफ ऑडिशियस स्ट्राइक दैट केम टू बी रिटन इन द एनल्स ऑफ इंडियन हिस्ट्री एज चित्तागोंग आर्मरी रेड. तो जो चित्तागोंग आर्मरी रेड की मैंने जो बात की बिल्कुल शुरू में सूर्य सेन जी के कॉन्टेक्स्ट में, जिनकी सूर्य सेन जी इसका पार्ट रहे, तो ये एक वॉयलेंट रेड थी. जो शुरू में इनके विचार ऐसे नहीं थे कि वॉयलेंस होनी चाहिए, शुरू में इनके विचार बहुत इन्फ्लुएंस थे कि नॉन वॉयलेंस के तरीकों से ही, क्योंकि महात्मा गांधी जी से ये काफी प्रभावित थे उनके विचारों से. तो बट धीरे धीरे विद ड्यू कोर्स ऑफ टाइम, बिकॉज नॉन वॉयलेंस का भी अपना एक कोर्स होता है ना, इट इमीडिएटली तो जरूरी नहीं है ना आपको रिजल्ट्स मिले. बिकॉज हम मैथमेटिक्स में या साइंस में भी अगर आप देखोगे, आप अगर एक्सपेरिमेंट्स परफॉर्म करते हो, तो कुछ कई बार हम ऐसी मेथडोलॉजी अपना लेते हैं जिससे रिजल्ट्स तो मिलेंगे पर लेट मिलेंगे. तो वो एक तरीके से ये जो नॉन वायलेंस की जो मेथडोलॉजी जो अपनाई गई थी, तो इससे रिजल्ट्स तो मिले पर जो लोग रेवोल्यूशनरी थे वो बिलीव करते थे कि मिल नहीं रहे हैं हमें रिजल्ट, चाहे वो हमें वो लेट या बहुत लेट मिल रहे हैं रिजल्ट, तो वो वायलेंट आइडियाज को सपोर्ट करते थे. तो ये वायलेंट आइडियाज को जब ये सूर्य सेन जी सपोर्ट करने लगे, तब चित्तागोंग आर्मरी रेड हुई थी जिसका ये पार्ट थे और सूर्य सेन जी ही इसका मास्टरमाइंड थे. और क्योंकि मैथमेटिशियन थे तो इन्होंने एक ऑब्वियसली एक स्ट्रेटेजी से मूव करेंगे. मैथमेटिशियंस हमेशा स्ट्रेटेजिक प्लान ही बना के, चाहे उन्हें घर में छोटा सा भी काम हो तब भी वो लिस्ट बना के और प्लान बना के करते हैं, क्योंकि हमारा कुछ माइंड सेट ही ऐसा होता है कि हम लोग हर चीज प्लान तरीके से या लॉजिकल माइंड से करते हैं. सो दिस चित्तागोंग आर्मरी रेड वॉज ऑल्सो प्लान एंड इट वॉज सपोर्टेड बाई 65 रेवोल्यूशनरीज लाइक लोकनाथ पाल, गणेश घोष, अंबिका चक्रवर्ती, निर्मल सेन, अनंता सिंह एंड वुमेन रेडिकल्स लाइक प्रीति लता. वुमेन रेडिकल्स वर ऑल्सो देयर, वदादार एंड कल्पना दत्ता एंड ऑल. सो ऑल ऑफ देम केम टूगेदर एंड प्लेड अ रोल इन द चित्तागोंग आर्मरी raid. So while in terms of planning and execution the armory raid was perfect. So armory raid bilkul perfect tarike se plan ki gayi. Plan Surya Sen ne ji bahut Surya Sen ji ne bahut acche tarike se ki, par results waise nahi mile jaise expected the. The guns were seized but the ammunitions were not present there. Surya Sen and his gang collected whatever they could and escaped into the near Jalalabad hill
but not before hoisting the Indian flag and proclaiming the establishment of provisional revolutionary. So Sen kept moving from one place to another क्योंकि जो obviously क्योंकि अब उन्होंने ऐसा violent means अपना लिए थे तो अब उन्हें इधर उधर भागना पड़ रहा था. So he because now क्योंकि अब जब तक आप non-violence ideas आपके हैं तो you can play safely, but now because he had been influenced by violent ways कि violent तरीकों से ही मिलेगी independence, so he had to jump from one place to another and he used to find different jobs and sometimes he used to work as a workman, sometimes farmer, sometimes milkman, कभी पंडित बन जाते थे ताकि ये पहचाने नहीं जाए क्योंकि अब तो violent means बना लिया तो पीछे हैं इनके पीछे officials authorities इनके पीछे हैं कि इन्हें पकड़ना है अब तो. So after hiding and constantly moving from one place to another, तो एक बार ये ऐसे अनलकी हो गए इन फरवरी 1933 एंड ही वाज बिट्रेड बाय अ पर्सन. किसी से इन्हें धोखा मिला जिन पर इन्होंने विश्वास किया, इन्हें धोखा मिला जिनसे जिनके घर में ही ये स्टे कर रहे थे और वहीं पर ही गॉट अरेस्टेड और उसके बाद ही वाज टॉर्चर्ड. अपने आखिरी दिनों में ही वाज टॉर्चर्ड और बहुत इनके साथ इस तरह का टॉर्चर मिला इन्हें जिस तरह का थर्ड डिग्री टॉर्चर आपने सुना ही होगा जिस तरह का पुलिस करती है, तो वो उस तरीके का टॉर्चर इन्हें मिला एंड ही वाज ताकि उनसे हर तरह की इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट कर ली जाए ताकि जो लोग भी उनके साथ थे उन्हें भी पनिश किया जाए. सो ही वाज गिवन अ डेथ सेंटेंस एंड ही वाज हैंग्ड ऑन 12th जनवरी 1934. सो द चित्तागोंग अपराइजिंग ऑफ 1930 एंड द सूर्यसेन कंपेलिंग लीडरशिप जिसे बहुत ज्यादा पार्टिसिपेशन मिला यूथ का, विमेन का, तो ये बहुत रिस्पॉन्सिबल थी, अपना इस बहुत बड़ा योगदान दिया फ्रीडम स्ट्रगल पाने में. तो चाहे ये अपने आप में सक्सेसफुल नहीं रहा उस सेंस में जो भी उन्होंने किया और अल्टीमेटली इन्हें खुद डेथ सेंटेंस मिला, बट एक तरीके से लोग मोटिवेट भी हुए. तो बिकॉज हिज स्ट्रैटेजिक वेज एज अ मैथमेटिशियन जो इन्होंने स्ट्रैटेजिक वेज यूज किए, तो दैट एक्चुअली प्लेड अ पॉजिटिव रोल इन अचीविंग इंडिया independence. So concluding about Master Da, that mathematics, that he was a mathematics teacher, freedom struggler to rahi hi, par agar hum unhe dekhe to ek mathematics teacher the jinhone ek apni life sacrifice kar di country ke liye, apne countrymen ke liye, aur kuch lines bhi kahi gayi hain inke liye weekly panch janya mein which was published on 22nd august 2021 in Hindi. He about his freedom fighter कि जब हम स्वतंत्रता अभियान के लीडरों की बात करते हैं तो मास्टर सूर्य सेन या मास्टर दा का एक अभूतपूर्व व्यक्तित्व उनका हमारे सामने आता है, लेकिन आज देश में कितने लोग जानते हैं कि वह कौन थे या उन्होंने क्या किया. अंग्रेजों को उखाड़ फेंकने के लिए चिटगांव शस्त्रागार हमला बेशक सबसे दुस्साहसिक प्रयासों में से था, बाद में लंबे समय तक मास्टर दा को यंत्रणा देने के बाद फांसी पर लटका दिया गया और विधिवत अंतिम संस्कार न करके उन्हें समुद्र में दफना दिया गया था. तो इन दैट सेंस ही डिड नॉट अचीव अ वेरी एलिगेंट फेट आल्सो इन द एंड आल्सो उनकी विदाई भी अच्छे से नहीं हुई, पर उनका अपना एक योगदान जो रहा है एज अ मैथमेटिशियन टूवर्ड्स फ्रीडम स्ट्रगल उसे नकारा नहीं जा सकता. और अपने मित्र को लिखे उनके जो लास्ट वर्ड्स थे, अंतिम शब्द थे, बहुत ही इमोशनल हैं, बहुत मार्मिक हैं, और उन्होंने ये कहा कि मेरा हर क्षण मौत मेरे दरवाजे पर दस्तक दे रही है, मेरा मस्तिष्क अनंत की ओर उड़ा जा रहा है, ऐसे सुमधुर, ऐसे नाजुक, ऐसे गंभीर मौके पर मैं तुम्हारे लिए क्या पीछे छोड़ जाऊं, केवल एक ही चीज जो मेरा सपना, एक सुनहरी सपना, आजाद भारत का सपना, 18 अप्रैल 1930 की तारीख न भूलना, चिटगांव के पूर्वी विद्रोह का दिन अपने दिलों में केंद्र में उन देशभक्तों के नाम लिख लो जिन्होंने भारत की आजादी की वेणी पर प्राण त्याग दिए. तो ये these were his last words which he said and these were quite emotional. और लास्ट में भी जाते जाते उन्होंने ऐसे शब्द लिखे ताकि अपने जाने के बाद भी वो लोग उनके वर्ड से मोटिवेट होते रहे और ये ना भूलें कि फ्रीडम स्ट्रगल हमारा एक ऑब्जेक्टिव है. सो
Friends, right from the day of East India Company entering in the country, initially via trading in the country and later started grabbing and taking hold of the administrative machinery here on some pretext or the other. ये थोड़ा सा historic background है जो East India Company कैसे trade करने के लिए आई और कैसे उन्होंने एक एक करके हमारी country पर ही कब्जा कर लिया. The resentment to all the developments had started by the Indians in some form or the other in different parts of the country. Later, this assumed the form of the struggle against Britishers, and that continued following two distinct lines of action, the moderate and the extremist approach. ये मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ कि सबका objective एक ही था कि freedom struggle मिलनी चाहिए. जो East India Company जो यहाँ trade करने के लिए आई थी, धीरे धीरे उसने ऐसा अपना hold किया इंडिया के ऊपर कि वो कि हम उन्हीं के उन्हीं के अंडर हो गए और अपने आप को फ्री करने के लिए अपने आप को ब्रिटिशर्स के रूल से फ्री करने के लिए बिकॉज देयर वाज अ रिवोल्ट अराइजिंग अमंगस्ट इंडियंस कि हमें इनके रूल से फ्री होना है. तो सबका ऑब्जेक्टिव एक ही था कि फ्रीडम हमें चाहिए, पर व्यूज सबके अलग थे. कुछ मॉडरेट आइडियोलॉजी के लोग थे, कुछ एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजी के लोग थे. मॉडरेट्स मानते थे कि हमें बात करके और कुछ सलाह मशवरा करके आपस में बातचीत करके हमें अचीव हो सकती है फ्रीडम नॉन वायलेंस वे से, पर एक्सट्रीमिस्ट मानते थे कि हमें वायलेंट तरीकों से ही इंडिपेंडेंस मिलेगी. सो दीज वर द टू रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज. ये दो रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज थी ऑफ स्वदेशी मूवमेंट विच इन दीज. तो ये जो दो एक्टिविटीज है ये इन जनरल इंडिया के लोगों को इन्फ्लुएंस इन्होंने किया, तो मैथमेटिशियंस इनसे परे कैसे रह सकते थे. तो मैथमेटिशियंस भी इनसे इन्फ्लुएंस हुए, जो कि मैंने आपको बताया ही बाल गंगाधर तिलक जी थे जो मैथमेटिशियन होकर भी फ्रीडम फाइटर थे, सूर्य सेन जी जो मैथमेटिशियन होकर भी फ्रीडम फाइटर थे, तो वो कैसे इनसे परे रह सकते थे. सो दे दीज मैथमेटिशियंस आल्सो गॉट इन्फ्लुएंस्ड बाय दीज आइडियाज एंड पार्टिसिपेटेड इन द फ्रीडम स्ट्रगल एक्टिविटीज इन द सेम वे. सो तो ये जो बाल गंगाधर तिलक जी हैं जो जिन्हें जेल हुई और अपने रेवोल्यूशनरी आइडियाज की वजह से, तो बाकी मैथमेटिशियन पीपल ज्यादातर जो मैथमेटिशियंस रहे हैं वो मॉडरेट्स रहे हैं और उन्होंने गांधी जी की अप्रोच को फॉलो किया कि अपना गुस्सा दिखाओ पर नॉन वायलेंट तरीकों से. और वो नेशनलिस्ट आइडियल्स देवर प्रीचिंग द नेशनलिस्ट आइडियल्स टू कॉमन मैन बाय सेटिंग देमसेल्व्स एज एग्जांपल्स. किस तरह से अपने आइडियाज को किस तरह से अपने आइडियाज लोगों तक पहुंचाते थे गांधी जी के वेज पर चलकर, बाय वेयरिंग खादी, बाय पार्टिसिपेटिंग इन द एंटी ब्रिटिश एक्टिविटीज. एंड जो कुछ मैथमेटिशियन जो बहुत सारे मैथमेटिशियंस रहे हैं वैसे तो, पर उनमें से दो जो हैं जो आई वुड जस्ट लाइक टू मेंशन हियर टू ऑफ देम हु फॉलोड दिस टाइप ऑफ अप्रोच इन द स्ट्रगल फॉर फ्रीडम्स मूवमेंट और जिसकी वजह से आज हमें फ्रीडम मिली और इंडिया ने इंडिपेंडेंस अचीव की. और वो है जो जिन्होंने जिनके वेज मॉडरेट रहे हैं, बेसिकली ये रेवोल्यूशनरी आइडियाज दे रहे हैं इनके. सो प्रहलाद चुन्नीलाल वैद्य फ्रॉम 1918 टू 210 एंड गुनावा वेंकटा वराहा बुची रामलिंगम फ्रॉम 1984 टू 1962, इन शॉर्ट WVVB रामलिंगम. तो PC वैद्य और WVVB रामलिंगम, ये दो लोगों का भी योगदान रहा है. PC वैद्या एक इंडियन साइंटिस्ट और मैथमेटिशियन के रूप में हम उन्हें जानते हैं. 23 मई 1918 को ही वॉज बॉर्न इन भावनगर गुजरात और 9th स्टैंडर्ड में थे जब इनके पिताजी का निधन हो गया. एंड उनके पिताजी ने एक आखिरी विश अपनी स्लेट पे लिखी कि मैं चाहता हूँ कि मेरे बच्चों को कॉलेज की एजुकेशन मिले. तो वैद्य जी मुंबई गए हायर स्टडीज के लिए, इस्माइल यूसुफ कॉलेज ज्वाइन किया. उन्होंने इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस ज्वाइन किया जो पहले रॉयल इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस के नाम से जाना जाता था. BSc डिग्री इन्होंने ली मैथमेटिक्स और फिजिक्स में, जो हमारे लिए एक बड़ी बात है ये जानना कि ये मैथमेटिक्स फ्रेटर्निटी के थे और बहुत योगदान इनका फ्रीडम फाइटिंग में रहा है. और उन्होंने MSc डिग्री ली अप्लाइड मैथमेटिक्स में. तो अप्लाइड मैथमेटिक्स भी मैथमेटिक्स का फील्ड है जिसमें एप्लीकेशंस बेसिकली होती है मैथमेटिक्स की. तो ही PC वैद्य वाज बेसिकली अ मैथमेटिशियन बट ही हैड हिज ओन रोल टू प्ले इन फ्रीडम फाइटिंग एज वेल. सो जैसे उनकी साइंस की तरफ एक रुझान था, वैसा ही उनका रुझान फ्रीडम फाइटिंग की तरफ भी था. और उन्होंने अहिंसक व्यायाम संघ ज्वाइन कर लिया, एक वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशन थी
जो गांधी जी के आइडियल्स पर चलती थी, इंस्पायर उन्हीं से हुई थी ताकि फ्रीडम फाइटिंग के लिए, इंडिपेंडेंस के लिए हम फाइट कर सके। और 1937 में प्रोफेसर वीवी नार्लिंगकर, फादर ऑफ जयंत नार्लिंगकर, एक इंडियन फिजिसिस्ट थे हु स्पेशलाइज्ड इन जनरलाइज्ड रिलेटिविटी, डिलीवर्ड अ टॉपिक ऑन दिस टॉपिक इन बॉम्बे यूनिवर्सिटी, वेयर देयर वाज अमंग्स द क्राउड ऑफ क्यूरियस लिसनर्स। Okay, is my screen visible? Yes, ma'am. Okay, thank you so much. So, इनका अपना योगदान रहा है, इन्होंने अहिंसक व्यायाम संघ ज्वाइन किया और as a mathematician we can see that he played his role in freedom fighting. हालांकि ये जो अहिंसक व्यायाम संघ है that soon came to an end क्योंकि उसमें भी conflictive कुछ लोगों के ideas अलग अलग थे तो इट केम टू एन एंड, बट वैद्य जी का योगदान कम नहीं रहा है। इनफैक्ट इन्होंने गांधी जी के आइडियल्स पर चलते हुए इन्होंने पूरा क्विट इंडिया मूवमेंट में भी अपना योगदान दिया। तो इस तरह से अगर हम देखें तो एज अ मैथमेटिशियन ही हैड हिज ओन रोल टू प्ले इन द फ्रीडम स्ट्रगल। सो इनफैक्ट प्रोफेसर वैद्य वॉज नोन अमंग हिज कलीग्स एंड फ्रेंड्स एज अ स्टॉन्च फॉलोअर ऑफ गांधीयन प्रिंसिपल। गांधी जी को तो वो इतनी स्ट्रिक्टली फॉलो करते थे और उनकी जो आइडिया, उनकी जो प्रिंसिपल्स थे, सिंप्लिसिटी और जो ऑनेस्टी, उसको वो ओल्ड एज तक फॉलो करते रहे। एंड ही यूज्ड टू राइड बाइसिकल एंड ही स्ट्रांगली बिलीव, उनका ये मानना था कि मैथमेटिशियंस का जो, दैट फॉर अ मैथमेटिशियन हिज ब्रेन वॉज हिज बेस्ट टूल इन इटसेल्फ। तो उनका तो ये मानना था कि मैथमेटिशियन का ब्रेन ही अपने आप में एक टूल है, उसे और क्या टूल्स की जरूरत पड़ेगी, और क्या मेथोडोलॉजी की जरूरत पड़ेगी, वो अपने आप में टूल है जिस पर वो डिपेंड करके कुछ भी कर सकता है। एंड हिज एंड द मेमोयर्स ऑफ हिज टीचिंग एंड रिसर्च आर टाइटल्ड एज चॉक एंड डस्टर। तो उनका जो टीचिंग और जो रिसर्च उन्होंने की है तो तो वो सब कुछ इसमें दर्ज है, चॉक एंड डस्टर में। तो प्रोफेसर वैद्य को पीएचडी 1949 में मिली। ये थोड़ा सा मैं थोड़ा कट शॉर्ट कर रही हूँ अपना लेक्चर ताकि हम जो एंड तक पहुंच पाए और इसे किसी मुकाम तक इस लेक्चर को ला पाए। सो बट आप अगर अपना यूट्यूब पर सर्च करेंगे या फिर आप गूगल ब्राउजर पर भी अगर आप सर्च करेंगे प्रोफेसर वैद्य के बारे में, यू विल कम टू नो अ लॉट अबाउट प्रोफेसर पी सी वैद्यज कॉन्ट्रीब्यूशन एज अ मैथमेटिशियन एंड इन फ्रीडम स्ट्रगल एज वेल। तो और ये डब्ल्यू वी वी रामलिंगन जी के बारे में मैं बता चुकी हूँ। तो ये इंडिपेंडेंस, इंडियन इंडिपेंडेंस एक्टिविस्ट थे। 1st नवंबर 1884 को ही वाज बोर्न इन बहरामपुर इन गंजम डिस्ट्रिक्ट इन इंडिया। एंड मैथमेटिक्स टीचर होने के साथ ये वाइस प्रिंसिपल भी थे कालीकोटा कॉलेज के, और फ्रीडम स्ट्रगल में इनका भी बहुत बड़ा योगदान रहा है। और बहुत सारी एसोसिएशन से एसोसिएट रहे हैं, अपने कोलीग्स को भी ये मोटिवेट करते रहे थे, नेशनल जो स्पिरिट ऑफ नेशनलिज्म है वो सभी में इंड्यूस करते रहते थे अपने, क्योंकि एक इन्फ्लुएंशियल पोजीशन पे थे, टीचर थे, वाइस प्रिंसिपल थे जैसे मैंने अभी बताया। तो ये लोगों में एक स्पिरिट ऑफ नेशनलिज्म इंड्यूस करते रहते थे इन सम फॉर्म ऑफ द अदर। और 7th अप्रैल 1962 को इन दी एट दी एज ऑफ 78 इनका निधन हो गया। तो एज अ मैथमेटिशियन ही प्लेड अ बिग रोल विद हिज मॉडरेट वेज फॉर अचीविंग इंडियाज इंडिपेंडेंस। और हम बहुत ही गर्व फील करते हैं
कि हम जिस इरा में हैं, हम एक इंडिपेंडेंट इंडिया में हैं और ये इंडिपेंडेंस हमें मिली है नॉन वायलेंट तरीकों से, और हम एक ऐसे फील्ड को चुना है हम सभी लोगों ने जिसने एक बहुत बड़ा योगदान दिया है इंडिया की इंडिपेंडेंस अचीव करने में. तो हम सब भी इन अ वे एक तरीके से फ्लैग बियरर्स ही हैं, जो हमारे मैथमेटिशियन जो पिछले इराज में रहे हैं, जिन्होंने फ्रीडम स्ट्रगल को आगे उनका योगदान दिया और फ्रीडम और इंडिपेंडेंस अचीव की, तो हम भी उनके फ्लैग बियरर्स ही हैं. तो सो वी आर ऑल प्राउड दैट गॉड गिव अस बर्थ इन द सेक्रेट सॉइल विच गेव द न्यूमरल जीरो. जीरो तो हमारे यहाँ की ही देन है, इंडिया की ही. तो एंड दैट लेड टू फर्दर डेवलपमेंट्स इन एवरी स्फीयर ऑफ लाइफ. तो अगर जीरो ना होता तो मैथमेटिक्स ही ना होता, और इंडिया से ही इंडिया जीरो का जो लाने में जो है इंडिया का ही योगदान रहा है. और ये मैं एक लाइन है जो सभी गाना तो ये सभी जानते हैं ना, पूरा बहुत पश्चिम फिल्म का एक गाना है, तो मैं वो अब गाना गाने का या सुनाने का तो टाइम नहीं है, तो पर कुछ पंक्तियां जो मैं बोलूंगी ताकि हम इसे वाइंड अप कर सके. तो ये एक फिल्म आया गया है मनोज कुमार जी पर कि जब जीरो दिया मेरे भारत ने, भारत ने मेरे भारत ने, दुनिया को तब गिनती आई, तारों की भाषा भारत ने दुनिया को पहले सिखलाई. तो ये जीरो जो है भारत की ही देन है. Or if zero would not have been there, although zero is a zero, you will say that the value of zero is zero, but I'll say that zero has a prominent role. Zero nahin to, agar aap 100 mein ek zero jode, to 1000 ho jata hai, 1000 mein zero jode, to 10,000 ho jata hai. To is tarah se kitna fark aa jata hai 100 aur 1000, aur fark aata hai ek zero se. To zero ka bahut bada yogdan hai, aur zero ko dene wala hai Bharat. To Bharat ka apna yogdan mathematics mein bhi raha hai, aur freedom struggle mein bhi. So I will just wind up my lecture with a thank you to all for patient listening to this lecture, and I hope I have been able to motivate some spirit of nationalism in you, and also aap mathematics ko bhi aage leke jayenge aur apne Indian culture ko bhi intact rakhenge, yahi meri aasha hai. So I thank you very much for the patient listening. Thank you, ma'am. Now I revert to Ms. Akshay to offer a word of thanks. Good afternoon, ma'am. On behalf of RRBG College Manipur, I want to thank you, ma'am, for your insightful presentation. Your lecture on contribution of mathematics and mathematicians to country's freedom struggle is very interesting and informative. In fact, it is the highlight of the day. Your lecture inspired us to do something for the nation. Your talk was particularly appropriate at this time when we are considering new initiatives for expanding our growth. Again, on the behalf of the organizing committee and the students, I thank you, ma'am, for the valuable info you shared with us at this present time. Thank you so much, ma'am. Now kindly switch on your cameras for photograph, please. All the participants are requesting to your camera for a group photograph. Wait for a minute, please. Return your camera. Great. ये वाला कैमरा आप डीपी वाला देखना. Thank you.